हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास जेसीबी का फ्रंट का टायर चेक के लिए आया था। तो देखिए, टायर बिल्कुल साफ हो चुका है और बीच में से फट भी गया है। इसके लिए नया टायर लाए थे। ये थोड़ा इसकी नल की गंड थी, इसके लिए खोलना बहुत परेशान हुआ। ये फ्रंट का टायर है जेसीबी का। फिर भी उसको हम हार नहीं मानते, फिर भी खोल दिया। खोल के बाद में नया टायर को अंदर से पाउडर मारना पड़ता। पाउडर मारेंगे तो वो टायर और तो उसको लेता नहीं। इसके लिए पाउडर मारना जरूरी है। पाउडर जितना मारते उतना अच्छा होता है, इसके लिए पाउडर मारना जरूरी है। नया टायर था। अभी पाउडर को और अभी टायर को मार दिया। अभी हम ट्यूब को भी मार रहे हैं पाउडर। क्यों बोले तो दोनों को मारे तो ज़्यादा चिपकता नहीं। क्यों बोले तो ये जेसीबी का सामने का टायर ज़्यादा पंचर नहीं होता। अभी नया टायर भाई तो कम से कम 1.5 साल 2 साल तक पंचर ही नहीं होता। क्यों बोले तो उसका काम टायर के ऊपर लोड नहीं पड़ता। क्यों बोले तो आगे और पीछे से काम ज़्यादा होता है इसका जेसीबी का। अभी हम पाउडर मार के तो उनको फिट कर रहे हैं। हमारा ये काम देखकर जेसीबी का अच्छा करते थे काम। बोला है ड्राइवर साहब ने, हमें बोला कि पैसा लेना तो सब रहता भाई, काम अच्छा कर दे तो कस्टमर दोबारा हमारे दुकान को आएंगे। ये देखिए जेसीबी का पीछे दिख रहा ना टायर, इसको ले आए हम। अभी लंगोटी को भी पाउडर मारना पड़ता है, बोले तो वो भी ठीक रहता, नहीं तो अजीब पड़ जाता। हमारा समझी को तुम्हें ऐसा पाउडर मारने के बाद अभी डिस्क को हम बता रहे हैं। बता के ये थोड़ा टायर बहुत सता रहा था। क्यों बोले तो टायर थोड़ा फॉल्ट था। फॉल्ट बोले तो ट्रैक्टर का टेलर का लाए थे। ट्रैक्टर का टेलर का वो भी ऐसा चेक रहता। बता के अभी इनको भी हम बता दिया है। बता के अभी इसको ईयर डालना पड़ता। ईयर कितना बोले तो 70 पाउंड ईयर। ड्राइवर साहब भी बोला, हमें भी 70 पाउंड रखते हैं, इसके लिए उसको 70 ही रखना पड़ता है। क्यों बोले तो ज़्यादा लोड आगे भी पड़ता है इसका, इसके लिए 70 पाउंड ईयर रख दिया हमने। 70 पाउंड ईयर रखने के बाद अभी इसको अटकाना पड़ता डिस्क को। ड्राइवर साहब भी पकड़ा, नहीं पकड़ा, फिर भी वो क्या हो रहा था, वो हब्बा रहते ना हब्बा घूम रहा था, वो नहीं बैठ रहा था। वो हमें ऐसा उठाने के बाद वो ऐसा घूम रहा था। घूमेगा तो नहीं बैठेगा, इसके लिए वो दूसरा आदमी को हम हेल्प लिए। हेल्प लेने के बाद वो अभी फिट कर रहे हैं। ये देखिए, हम फिट कर रहे हैं मशीन से। अभी हमारा काम बिल्कुल रेडी हो चुका है। टायर भी नया डाल चुके हैं। हमारा काम आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को शेयर करें। आप हमारा ये वीडियो हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।